जमाना बुलंद कर सलावात। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين المبعوثين وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ما بعد فقد قال الله تعالى تبارك في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد انزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا صلوات بابا الولد اللهم صل على محمد اگر زحمت نہ ہو تو صرف دو دو قدم آگے آ جائیں آگے آ جائیں پیچھے بیٹھے ہیں تاکہ یہ جگہ بھی پوری ہو جائے اور مجلس کا ایک ماحول بن جائے گا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا پروردگار عالم ہم سب کا اس فرش عطا پر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے بانی مجلس محترم جناب احسن جعفری صاحب محترم ہمارے بزرگ جناب سنگ جعفری صاحب اور اہل خانہ اور دیگر احباب کی توفیقات میں اضافہ فرما اس پر دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے جو اپنے دل میں جائز شرعی حاجات رکھتے ہیں محمد و آل محمد کے صدقے سے پروردگار سب کی حاجات پوری فرما بالخصوص جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد دگینہ عطا فرما حضرداری کی سید الشہداء دنیا کی جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے بال مال جسم کو خدیفہ عطا فرما سید جعفری صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما احسن جعفری صاحب کو صحت عطا فرما ذکر ان کی آنے والی نسلوں میں بھی قائم و دائم رہے حضرداری سید الشہداء دنیا کی جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے بال مال جسم کو خدیفہ عطا فرما محترم ملک صاحب سمیت مالک ہم سب کی جائے سے لیا جائے پوری فرما لاکھوں دعاؤں کی دعا ہمارے کس کی لیے اچھا ان کی والدہ بیمار ہے مالک کی ذکر کا صدقہ چاچا بھی بیمار ہیں جو بھی بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما لاکھوں دعاؤں کی دعا ہمارے وارث تدور جائے فرما ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما صلوات اتنی بل بھیجیں جتنی محمد و آل محمد نے طاقت عطا فرمائی توجہ ہے باشر ہمارے محترم جناب اب آپ کے ساتھ جتنے بھی اب آپ ہیں مالک سب کو آباد رکھے مجلس سے حسین علیہ السلام اس طرح قائم رہنا در حقیقت یہ توحید کا حسین سے وعدہ ہے اتنے مشکل حالات میں بھی جہاں کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن اور معاملات تھے لیکن پھر بھی شکر ہے کہ مظلوم کربلا کا چہرہ ہر جگہ اسی طرح ہوا جس سے ہمیشہ ہوتا ہے اور انشاءاللہ ہوتا رہے گا یعنی جو کربلا نہ جا سکے انہوں نے پیروان کی سڑک پر بھی نکلنا اپنے اوپر واجب سمجھا کیوں کہ خدا کا حسین سے وعدہ ہے حسین تو نے میرے نام کو باقی رکھا ابھی آپ بڑے بہترین انداز میں ملک صاحب سے ہم باتیں سماعت فرما رہے تھے فضیلت ہے حسین علیہ السلام مالک آپ کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے مزید ہمیشہ محبت کا اظہار فرماتے ہیں فرمایا حسین تو نے میری توحید بچائی میرے ذکر کو خنجر تلے بھی قائم رکھا تو اب میں تیرا خدا ہو کر تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں بھی رہتی دنیا تک تیرے نام کو باقی رکھوں
आज की मजलिस भी इसी बात की दलील है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र न कर रुका ना आज रुका ना कभी रुकेगा। और शिया ने हैदरी कर रहा न कल रुके न आज रुके न कभी रुकेगी, क्योंकि हमारा मजलिस हुसैन अलैहिस्सलाम मियां नाम ये रस्म नहीं है, ये हमारा फर्ज है। मैंने सबको रोका हुआ, वीडियो नहीं बनानी, ये बन रही है, इसे ले लीजिएगा, बहुत शुक्रिया। रस्म नहीं, फर्ज है, फर्ज है, फर्ज है। क्यों फर्ज है? क्योंकि अल्लाह ने कायनात जिसके सदके में बनाई उसे मुस्तफा कहते हैं, और उस मुस्तफा ने जिस बीबी को अपनी दुआ में मांगा उसे फातिमा कहते हैं, और जनाबे फातिमा ने सारी जिंदगी अल्लाह से मुसल्ले पर बैठकर दो ही हस्तियों को मांगा, या आलमदार मांगा या आजादार मांगा। सब मिलकर आले मोहम्मद आपको सलाम, आले मोहम्मद आपको आबाद शाद। बड़ी मैं दोबारा कह देता हूँ, मैं दोबारा आप मेरे मोहतरम बुजुर्ग के मालिक आपको सेहत अता फरमाएं, जहां तक आवाज जारी मेरे साथ दीजिएगा। मैंने कहा कायनात जिसके सदके में बनाई उसे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस हस्ती को दुआ में मांगा उसे सैयदा कहते हैं, और जनाबे सैयदा ने अल्लाह से सारी जिंदगी दो ही हस्तियों को मांगा, या आलमदार मांगा या आजादार मांगा। ऐसे में अगर सब बोल पड़े हैं मलिक साहब, जितने मेरे दीगर अब बैठे हैं, बट्टी साहब में तवज्जो चाहूंगा, आलमदार मांगा या आजादार मांगा? बीबी वो जो आलमदार मांगा उसका ही नाम क्या है, और ये जो आजादार मांगा इसका ही नाम क्या है? फरमा वो जो आलमदार मांगा उसे फातिमा ने बेटा कहा है, और मैंने कहा वो जो आजादार मांगा, फरमा उसका इनाम ये कब है? कायनात इंतजार में होगी कि हश्र के मैदान में मुस्तफा जन्नत में जाए तो हम जाए, मुस्तफा अपनी बेटी से कहेंगे बतूल चलो चले, फरमाएंगी बाबा नहीं, उस वक्त तक नहीं जाऊंगी जब तक हुसैन कहेंगे आजादार नहीं जाए। आपको आबाद शाद रखे, और मालिक आपको सलामत रखे, और ये जिक्र मालिक हमारी और आपकी आने वाली नस्लों में भी कायम दायम रखे। इतना अच्छा आप समाप्त कर रहे हैं, और मुझे जैसे बताएंगे कि जब मैं इख्तिताम होगा तो फिर नमाज जुम्मा और का वक्फा होगा, और वो भी तमाम मामला, और फिर उसके बाद मजलिस शुरू होगी। तो मैं एहसन भाई चूंकि मेरे भाई हैं और आप सारे मेरे अपने बाप हैं, तो पीरू वाले भाई आज पहली मरतबा मौला की बड़ी अच्छी मदा खान मसाहिब खान जनाब सैयद फर्रुख नकवी बुखारी साहब, वो इस्लामाबाद वाले, वो तशरीफ लाए, और इस वक्त इस पूरे इलाके में वो बड़े बेहतरीन फजाइल और मसाहिब की मजलिस पढ़ रहे हैं, और इंशाल्लाह वो जुमे के फौरन बाद खिताब फरमाएंगे। तो आप इसी तरह उन्हें समाप्त कीजिएगा। हमारा सबका आपका मलिक साहब के साथ जितनी बार बात हुई, भाई साहब से जितनी बात, हमारा मकसद और मिशन ये है कि मिंबर पर ऐसे लोग आने चाहिए कि जिनकी तबलीग इंसान के दिल में उतर जाए। और जिन जिन अबाप के नाम है हर कोई इंशाल्लाह अपने वक्त पर आएगा और इंशाल्लाह वो ड्यूटी देगा। अगर मेरा साथ दे तो मेरा दिल है कि मैं आज आपको सूरह अनाम की आयत पढ़ी है, उस पर मैं चंद बातें आपके खिदमत में पेश करूं। अगर आप इसी तरह बोलते रहे, या बनी आदम कद अंजलना अलैकुम लिबास, अल्लाह कुरान में कह रहा है ए औलाद आदम याद करो उस वक्त को जब हमने तुम पर लिबास नाजिल किया। बोलते आएंगे लुत्फ आएगा। क्या कहा? याद करो उस वक्त को कि जब हमने तुम पर लिबास बोलिए नाजिल किया। अलीक साहब हम जानते हैं कि हमारा लिबास नाजिल नहीं होता, पैदा होता है, कपास की शक्ल में उसका धागा बनता है, फिर कपड़ा बनता है। अगर पीरुवाल की गिरदोनमा के आए हुए सदात तो मोमिनीन सब बोले तो भट्टी साहब एक जुमला कहना चाहता हूँ, मालिक हमारा लिबास तो पैदा होता है, ये कौन सी हस्तियां हैं कि जिनका लिबास नाजिल हो रहा है? पर मैं अगर देखना चाहता तो देख, ईद की रात थी, बतूल का घर था, हसनैन पास बैठे थे, माँ के गले में बाई डालकर कहा अम्मा सुबह ईद है, हमारा लिबास कहाँ है? बीबी ने कहा मुतमईन हो जाओ, अभी दर्जी तुम्हारे कपड़े लाने वाला है।
अल्लाह अकबर, मालिक आपको बात की। अच्छे सुनने वाले बैठे तो थोड़ा सा और मेरे साथ ही रोशन अलग से बचो। क्या कहा कि फिक्र ना करो, अभी इधर से तुम्हारे बोलो कपड़े लेकर आने वाला है। अब लोग यहाँ पर मलिक साहब कहते हैं मेरा इख्तलाफ है और यकीन आपका भी इख्तलाफ होगा। लोग कहते हैं कि यहाँ जनाबे सैयदा ने बच्चों से वादा किया और मुसल्ला बिछाया, बीबी ने वहां दो रकअत नमाज पढ़ी, नमाज हाजत पढ़ी और कहा परवरदिगार मैंने बच्चों से वादा किया है लिहाजा कोई लिबास की सफील बना। गलत, वो सैयदा सैयदा ही नहीं कि जो मशीयत के इरादों को ना जानती हो, वो फातिमा फातिमा ही नहीं है कि जिसे तकदीर को जिसने ना पढ़ा रखा हो। बीबी ने नमाज जरूर पढ़ी थी, हाजत की नहीं थी, शुक्राने की थी कि परवरदिगार तेरा शुक्रिया, आज मेरे बच्चों ने लिबास की ख्वाहिश की, जिब्राइल जन्नत से लिबास लेकर आएगा, मेरे बच्चे लिबास से बेहतर करके मदीने की गलियों में फिरेंगे। लोग पूछेंगे कहाँ से आया, बच्चे बताएंगे वहां से आया, तो मालूम हो जाएगा जो जहाँ का होता है वो वहां की चीजें रखना। तो फरमाइए आप साहब, जो जहां का होता है वो वहां की चीजें इस्तेमाल करता है। अली भाई तवज्जो, मालिक के जिक्र हम सब की आने वाली नस्लों में कायम उदायम करें। एहसन भाई के जो दिली मकासद है मालिक उनको पूरा फरमाए। आप सारे जितने भी अब आप आए इस दरवाजे पर झुकना फरमाया, मालूम हो जाएगा जो जहां का होता है वो वहां की चीजें इस्तेमाल करता है। मलिक साहब क्या ये इख्तियार मोहम्मद वाली मोहम्मद ने अपने पास रखा या अपने दरवाजे पर झुकने वालों को भी दिया? ना थकेगा नहीं। अब आप देखिए मालिक आपको देखिए मैं शुक्र गुजार माशाल्लाह वाह वाह मौला आपको आबाद रखे। मलिक साहब ने कहा कि आले मोहम्मद ने जिसे जितना लायक समझा उसे उतना अदा कर दिया। बिलाल की नौकरी पसंद आई तो कहा जब तक अजान नहीं देगा सूरज नहीं निकलेगा। आप मुझे खुशी बात की कि अव्वल वक्त अभी इब्तदाई मजलिस है और उसके बावजूद आप माशाल्लाह इतनी तादाद में तशरीफ रखते हैं और आए हैं, तो यकीनन फिर मेरा भी दिल है कि मैं आया हूँ ना ये मजलिस पढ़ने, ये मेरा कमाल नहीं है। जुमे के बाद मैंने आपको जैसे बताया फरूख बुखारी साहब पढ़ेंगे, उनका कमाल नहीं है। मोहम्मद सैयद शाह साहब, सरगाम शाह साहब, खुदावर कैसर साहब, दीगर अब जो भी पढ़ेगा उसका कमाल नहीं है। सगीर जाफर साहब ने ये फर्शी अदा बिछाई इनका कमाल नहीं है। आप ये जिक्र सुनने आए आपका कमाल नहीं है। कमाल पर असर की शहनशाह का है। मेरा आंखों मालूम फरमाता है कि अगर कोई हमारा जिक्र सुनकर खुश होता है, नारे लगाता है, दाद देता है, अपना कमाल ना महसूस करे, हमारा शुक्रिया अदा करे कि हमने उस काम के लिए मुंतखब किया। देखिए मोहम्मद और आले मोहम्मद ने अपने दरवाजे पर झुकने वालों बहुत खूब हमेशा मलिक साहब बोलते कभी कभी लेकिन खूब बोलते इन्हें कहा कि ये तो अब मेरा जहन इतना खुलता जा रहा है कि जिसे जिस काबिल समझा। तो फिर सुनिए एक दिन रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में फज्र की नमाज पढ़ाकर बैठे अमीरुल मोमिनीन आगे बैठे। बिस्मिल्लाह जितना आप सुनते आएंगे उतना ज्यादा लुत्फ आता जाएगा। जो मेरे बुजुर्ग बैठे हैं तो बच्चों के ताले कहने लगे कि यार सुजला क्या ये मुमकिन है कि आज रात का खाना आप हमारे साथ खाए? जाके कौन कह रहा है? सब बोलो अली इब्न अबी तालिब। हाय हाय जिंदाबाद। आज का खाना ये वो अली नहीं जो मिंबरे कूफा पर बैठे खुतबा दे रहे थे, खुतबा देते देते अचानक ऐसे गोल दायरे का निशान बनाया।
साहिल खड़ा होकर कहने का मौला ये क्या किया? फरमाए कायनात में जिसे रिस्क की हाजत थी, अली ने उसे अपने अंगुश के इशारे से रिस्क दिया। याद रखिएगा अल्लाह राजी है मगर देता 14 के वसीले से। हाँ हाँ, जब तक मोहम्मद व आले मोहम्मद वसीला ना हो। ये भी मलिक साहब मेरी कोई अपनी कही भी बात तो नहीं है, छठे मौला से साहिल ने पूछा था, वो जो पीछे बैठे हैं दो चार लोग हैं जो अभी तक नहीं बोले, मैं चाहूंगा कि वो भी बोले। छठे मौला से साहिल ने पूछा, मौला आप कौन है, हम कौन है और अल्लाह कौन है? मासूम ने फरमाया सुन, हम 14 खालिक और मखलूक के दरमियान एक रास्ते का नाम है, एक वसीले का नाम है। बोल सकते तो बोलिएगा। कहने का मौला कैसा वसीला? हमने कहा देर समझने के लिए काफी, हम उधर से लेते हैं इधर देते हैं, इधर से लेते हैं उधर देते हैं। कहने का मौला अभी समय भी नहीं आई, वहां से क्या लेते हैं और यहाँ से क्या लेते हैं? इमाम ने कहा उससे रिस्क लेते हैं, औलाद लेते हैं, दौलत लेते हैं, नेमत लेते हैं, शौहरत लेते हैं, मौत लेते हैं, हयात लेते हैं, तुम्हें देते हैं, तुम्हारी नमाज लेते हैं, रोजा लेते हैं, हज लेते हैं, ज़कात लेते हैं, उसे देते हैं। फरमाया अगर हम 14 दरमियान से निकल जाए ना वहां की चीजें यहाँ आए ना यहाँ की चीजें बाहर। घराना तो देखिए किस किस अंदाज में तौहीद की पहचान करवाई। रसूल फरमाते कि या अली, घबराए तो नहीं सर, मैं या अली जैसे आपकी मर्जी वैसे ही होगा। रसूल आए, खाना खाया, जाने जो लगे इसके लिए मैंने सारी मेहनत की। दरवाजे पर नबी की गलौती और सच्ची बेटी खातू ने जन्नत, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत जो इस मुश्किल बात पे बोला उसे मैं बाबा कहता हूँ। सैयदा सनम अल्लाह दरवाजे पर आई, बाबा जी बेटी। फरमाया आज भाई के मेहमान थे, आज भाई के मेहमान थे तो कल बेटी के मेहमान बन जाए। बोलिए तो मैं जुमला आराम से कह दूंगा। और भाई बहन हमेशा आप बोलते हैं, मैं चाहूंगा आपसे लेके आखिरी बंदे तक अगर बात में समझा दूं, मुनीर भाई तक जहां तक आवाज आ रही है तवज्जो का तालिब हूं कि सुनिएगा क्या कहा कि आज भाई के मेहमान थे कल बेटी के मेहमान बन जाए। रसूल ने फरमाया सैयदा जैसे आपकी मर्जी, क्योंकि तेरी मर्जी में तो उसकी मर्जी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत मेहरबानी बेटा, बड़ी मेहरबानी मालिक, आपको बहुत शुक्रिया इस बात पर बोलने का शुक्रिया। फरमाया जैसे आपकी मर्जी वैसे होगा। और रिसाला चले गए, अगला दिन आया खाना खाया, खाना खा कर जो जाने लगे, छोटा सा मलिक सब तारीफ करूंगा। रसूल खाना खा कर जो जाने लगे तो दरवाजे पर वो आ गया जिसके दस्तरखान का सदका हम आज तक खा रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर, बहुत मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बहुत मेहरबानी भाई। मालिक आपके रिस्क में बरकत था, फरमाए मैं इस्लामी आप सबके लिए दुआ करूं, सबको मौला आबाद शाद। क्या कहा? वो आए कि जिसके दस्तरखान का सदका आज तक आ रहे। मलिक साहब मोहम्मद आले मोहम्मद के घर में जो सबसे कलील सबसे कम दस्तरखान है जानते हो किसका है? वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, जो सबसे कम मुख्तसर दस्तरखान है। और जानते हो उस कम दस्तरखान में भी क्या होता था? रोजाना 500 गुंबे ज़िबा होते थे। मैंने पढ़ दिया और आपने सुन लिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बोल सकते तो जरूर बोलेगा। रोजाना 500 गुंबे ज़िबा हुआ करते थे। तो ये घर जाकर सोचिएगा जिनका कलील दस्तरखान ऐसा है उनके घर का हसन का कसीर दस्तरखान क्या। मौला आप सबको सलामत रखे और खुश रहे। हसन मुश्तबा नाना जी बेटा, फरमाया आज अम्मा के मेहमान थे,
ऐसा नतीजा देना चाहता हूँ कि हमेशा दुआ करते हैं। तो कल हुजूर नवासे की बेटी के मेहमान बन जाए। फरमाया हसन जैसी आपकी मर्जी वैसे ही होगा। खाना खाया अगले रोज जाने जो लगे। हाँ अब जो बोल पड़ा है अल्लाह करे वो यहाँ भी बोले, वो हश्र में भी बोले, वो हुसैन के सामने भी बोले और बोलकर कहे कि हुसैन बस वो तू है कि जिसके नारे में लगाता रहूं कि लब्बैक या हुसैन। वो हुसैन आगे बढ़ा, आगे बढ़े और बढ़कर कहा नाना आज थी आप मेरी भाई के मेहमान। रसूल की हदीस की तशरीह करता हूं बगैर हदीस पढ़े पढ़े फिर देखूंगा कि अगर आप सब बोल पड़े तो ठीक है और अगर बच्चे ना बोले तो तशरीह कर दूंगा। हुसैन अलैहिस्सलाम आगे बढ़े बढ़े बढ़कर कहने लगे कि नाना आज थे आप भाई के मेहमान, कल मेरे मेहमान बन जाए। बस ये कहना था या रसूल हुसैन को सीधे से लगा कि ये क्यों कह रहा कि मेरे मेहमान बन जाए, ये क्यों नहीं कहता कि कल आप अपने आप मेहमान बन जाए। बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया मौला आपको सलामत रहे। हुसैन मिन्नी वाना हुसैन शुक्रिया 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 बहुत शुक्रिया। इन दो सौ रुपए मौलान था बच्चों फरमाई जी क्यों नहीं कहते कि कल अपने मेहमान बन जाए। मैं तो अक्सर दुआ मांगता हूँ चूंकि आप सारे मेरे अपने बैठे यहाँ फिर दुआ मांगो। मैं तो कहता हूँ अल्लाह वो सांसी ना दे जिसमें 14 की मोहब्बत ना हो। जो बोल सकता है वो जरूर बोले, जिसको मैं तो मेरे साथ मुत्तफिक है वो जरूर बोले। मैंने कहा अल्लाह हाँ यकीन, मैंने कहा अल्लाह वो सांसी ना दे जिसमें 14 की मोहब्बत ना हो, अल्लाह वो घरी ना दे जहाँ गाजी का आलम ना हो। तीसरी दुआ पर मैंने देखना है कि कौन हाथ नीचे रखे और कौन हाथ बुलंद करके मेरे साथ दुआ में शरीक होगा। मैंने कहा अल्लाह वो सांची ना दे जिसमें 14 की मोहब्बत ना हो, अल्लाह वो घर ही ना दे जहां गाजी का आलम ना हो, अल्लाह वो खाना ही ना दे जो हुसैन का लंगर ना हो। अल्लाह वो हाथ ही ना दे जो मातम को लौटे। अल्लाह वो औलाद ही ना दे जो इनकी अदा दा ना बनाए। फरमाया आया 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 कल मेरे मेहमान बन जाए। पट्टी साहब रोज लीजिएगा इस साल तो रहेगा इंशाल्लाह, अगले साल तो जलसा होना ही होगा और हमने पढ़ना ही पढ़ना ही। हाँ कोरोना की वजह से नहीं हो सका था लेकिन अब शुक्र है कि हालात बेहतर और दुआ मांगी कि मौला मजीद हालात बेहतर करेगा। क्योंकि जिक्र हुसैन अलैहिस्सलाम, जिक्र मासूमीन अलैहिस्सलाम, जिक्र रसूल और आले रसूल में मांगी हुई दुआ रद्द नहीं होती। हाँ हाँ आपका अकीदा होना चाहिए खुदा की कसम और मजलूम करबला की तो आज़ादारी। मलिक साहब ऐसा मौजदा है एहसन भाई और ये सारे बच्चे पढ़े लिखे बैठे हैं, फास्ट है अब तो बड़ा जमाना। अगर आप जो साइंस की लेटेस्ट रिसर्च है वो यही है कि अगर एक इंसान शोर से अपने सीने पर 7-8 हाथ मारे ना तो उसकी मौत वाकई हो जाती है। ऐसा है कि नहीं कि उसका दिल बंद हो जाता है, यानी 7-8 बार उसने जोर से हाथ मारा तो उसका इंतकाल हो गया। मैं कहूंगा जैसे ये रिसर्च किए वो कभी हुसैन के मातमी हल्के में आकर नहीं, हुसैन का मातमी 7-800 हाथ ना मारे तो मर जाता है। मौला आपको बात विशाल बरसात दीजिएगा मना माना मेहनत। रसूल आए इसके लिए मैंने सारी मेहनत की है, अपने घर में पढ़ रहा हूं। खाना खाया, खाना खाकर जो हुसैन नजर जाने लगे अली मेरी तो बच्चे जाने जो लगे या दरवाजे पर सदात के घर की कनी फिजा। मेहरबानी जनाब, बड़ी मेहरबानी। मैं तो पिछले 25-30 मिनट जो मैंने लगाए हैं वो इसी बात पर लगाए हैं कि आप किस तरह बोल सकते हैं। मैंने कहा मोहम्मद आले मोहम्मद के घर की कनी जो बात कर रहा हूँ उसमें
मेरे साथ साथ दुआ में शाह मलिक साहब भी रखना। इन्होंने बड़ी अच्छी बात की, इनका जिसको आज मोहम्मद जिस लायक समझा काबिल समझा वो दिया। अब जनाब फिजा बड़ी मेहरबानी भाई, जनाब फिजा के नाम के इस्तकबाल के लिए नारे बहुत मेहरबानी। चले अगर आपने सिखा, ये उस बीबी की बात कर रहा हूँ, लुत्फ लीजिएगा। अमीर कायनात ना घर बैठे जनाब फिजा से फरमाया, फिजा बहन जी वाला फरमाया कब से हमारे साथ हो? आपने दिल बनाया तो फिर सुनिएगा ना, क्या कहा फिजा बहन जी वाला फरमाया हमारे साथ कब से हो? जाहिरी बताऊं या बातनी? पर मैं दोनों बताओ, जाहिरी तौर पर तो चलचाल हुए, बातनी तौर पर आलम अरवा में अल्लाह जब बतूल की कली से मुंतखब कर रहा था तो मैं पहले ही थी। इसी तरह समाज करते रहिए जुम्मा के फौरन बाद पढ़ेंगे आप सुनिएगा। बड़े अच्छे खुश आमद नहीं है मिंबर पर, मैं ना किसी की करता हूँ आप जानते हैं, लेकिन जो जिसका हक हो उसको मिलना चाहिए। तो जनाब फिजा आलिया फरमाती हैं बातनी तौर पर जब अल्लाह सैयदा की कनीज़े मुंतखब कर रहा था तो मैं पहले थी। अली ने फरमाया अच्छा अब लुत्फ लीजिएगा बिलमुम आप बिलखुसूस आप। अली फरमाते इतने अरसे से वो हमारे साथ हो, मुझे जानती हो? मैंने जो कहना था वो तो मैंने कह दिया, बोलना तो आप तमाम साहिबान ने है ना। फरमाया इतने से जो हमारे साथ हो तो मुझे जुमला सुनिएगा जिस तरह है, मैं पहले वैसे पढ़ूंगा, ना समझा सका तो फिर तशरी करूंगा। पर मैं इतने अरसे से जो हमारे साथ हो मुझे जानती हो? बीबी फिजा ने हाथ जोड़कर कहा इतने अरसे से मैंने बस यही जाना है कि या अली तुझे जानने का नाम जहालत है। हाय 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 भाई जिसके बात समझ में आई है वो जरूर बोले। पर मैं जो कोई ये कहे कि मैं तुझे जानता हूं उससे बड़ा जाहिली कोई नहीं है, क्योंकि रसूल ने कहा है अली को कोई नहीं जानता सिवाय मेरे और मेरे खुदा। अगर पूरी पढ़ू तो यहाँ फरमाया अल्लाह को कोई नहीं जानता सिवाय मेरे और अली के, और मैं मोहम्मद को कोई नहीं जानता सिवाय उसके और अली के, और अली तुझे कोई नहीं जानता मेरे। इसीलिए अल्लामा इरफान साहब के दो मिसरे वो फरमाए कहते थे सिवाय नामे अली कोई नाम याद नहीं, सिवाय सिवाय नामे अली कोई नाम याद नहीं, वजह ये है कि मुझे ऊंचा सुनाई देता है। बहुत मेहरबान, शुक्रिया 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 शुक्रिया, बड़ी मेहरबान बहुत मेहरबान। फरमाया बीबी फिजा आ गई, बस सुनिए कह लगी कि या रसूलल्लाह आज तक आते रहे आप सरदारों के घर, आज तक आप आते रहे सरदारों के घर, कल बन जाए आप कनीज के मेहमान। अब जैसे पढ़ना एक फन है ऐसे सुनना भी एक फन है। मैं शायद अपने फन में पूरा ना उतरूं, लेकिन मैंने देखना कि आप सुनने का किस हद तक फन रखते हैं। मैं जुमला कह देता हूं, फरमाया कल तक आते रहे आप एहसान का बदला एहसान देखिए, सबको छोड़कर आएंगे ना इस दरवाजे पर,
कनीज बनकर आई है, फीमेल का कनीज बनकर आ गई। तो कहने की आज तक आते रहे आप सरदारों के घर, कल बन जाए आप कनीज के मेहमान। रसूल ने फरमाया फिजा बेटी जैसी तेरी मर्जी। शुक्रिया जी, फरमाया बहुत शुक्रिया जी। क्या बेटी फिजा बड़ी मेहरबानी, जैसे आपकी मर्जी। गए अगले रोज आए दरवाजे पे दस्तक दी। अब मलिक साहब यहां मैं किस अंदाज में पढ़ा करता हूँ, जैसे ही मदीनतुल इल्म के लिए बाबुल इल्म ने दरवाजा खोला, दरवाजा खोला, रसूल को देखा, जानते सब थे हम जैसे बिल्मु का इन बढ़ाना था, इसलिए सवाल किया सरकार आज। फरमाया हाँ हाँ आज मैं आपका नहीं, मैं बेटी फिजा का मेहमान हूँ। अगर थके नहीं तो जुमले कर लो लीजिएगा, आज मैं आपका नहीं, फिजा का। अब अली अलैहिस्सलाम ने जनाब फिजा को देखा, फरमाया फिजा पे है कायनात की शहंशाह की दावत, खबर दी होती कहीं से जौ कर लाते, नबी की दावत उसकी शान के मुताबिक करते। जनाब फिजा ने बारगाह इमामत में हाथ जोड़कर कहा जाएगी इसे मसले है समझो या फिजा का इम्तहान। फरमाया क्या मतलब? फरमाया आप तो बताते कि जब यूसुफ के भाई यूसुफ को गयाबतुल जुबना में कुएं में डालकर गए थे तो यूसुफ कौन से सीढ़ी पे थे कि जब इब्राहिम ने जाकर उनको बाहर निकाल लिया? फरमाया सातवीं सीढ़ी पर। फरमाया वो सिदरा से वहां से यहां तक आने में कितनी खुराक दरकार थी? फरमाया फिजा जानती हो वो तो फरिश्ता है, मासूम है, वो खाने पीने से मुबर्रा है। फरमाया फिर क्या वो इतनी दूर से यहां तक कैसे आया? फरमाया चूंकि वो और फरिश्तों के नस्बत जरा अल्लाह के ज्यादा नजदीक रहता था, लिहाजा अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के हुक्म से ऐसे काम करता था। फरमाया अली फैसला तो आपने कर दिया, वो अल्लाह के पास रहकर अल्लाह के हुक्म से वैसे काम करता है, मैं बतूल के पास रह के मैं सैयदा सलामुल अल्लाह के पास रहकर। दिखाओ अली का आसमान की तरफ दिखा, पहली मरतबा लफ्ज़े हसनैन इकट्ठा जनाब फिजा की लबों से निकला। और क्या निकला? अली मेहंदी तो बच्चे ऐसे बीबी ने चादर फैलाई, परवरदिगार तुझे उस गोद का वास्ता जितने तू हसनैन पालता रहा, तुझे उस गोद का वास्ता जिनमें तू हसनैन। जिब्राइल आया, बीबी अल्लाह कह रहा है वास्ता बहुत बड़ा दिया है, क्या चाहिए? बोलिए वास्ता बहुत बड़ा दिया है, क्या चाहिए? फरमाया कुछ ज्यादा नहीं, अल्लाह से कह रहे बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। मैंने भी इसलिए तुम्हें नाम से कहा, अपने घर में पढ़ो, इसलिए कोई खिताबत नहीं, कोई मैं आपके सामने खिताबत के जोर नहीं दिखाना चाहता, घर में पढ़ो ऐसी बातें करो जैसे रोजमर्रा गुफ्तगू की जाती है। वास्ता बड़ा दिया है, क्या चाहिए? इसलिए किसी को अगर कुछ चाहिए वो अल्लाह से 14 का वास्ता देकर मांगे। वास्ता बड़ा दिया, क्या चाहिए? बीबी फरमाएगी कुछ ज्यादा नहीं, उस अल्लाह से कह के उसकी शहंशाह की दावत किए, जरा उसकी शान के मुताबिक जन्नत से खाना भेज दे। जागेगा जागेगा, कहां से खाना भेजे? सब बोलो बोलो, जन्नत से खाना भेजे। फिर दुनिया ने देखा जन्नत से दस्तरखान आया,
बतूल के शहर में बिछ गया। रसूल ने पहला लुकमा उठाया, जैसे खाया मैंने कहा वाह या अली वाह सय्यदा वाह या रसूल अल्लाह, आपके दरवाजे पर झुकने का फायदा कितना है कि जो काम आप करते हैं वो फिर काम आप अपनी कनीजों को भी अता कर देते हैं। शुक्रिया। जिसकी जितनी बात जिसका जितना सर उसे उतना अता करता है। और इस बीबी को ये मकाम क्यों ना मिलता? तक छोड़ा, ताज छोड़ा, दौलत छोड़ी, हुकूमत छोड़ी, सल्तनत छोड़ी, आले हिम्मत के दरवाजे पे बर्तन मांज रही है और तो पूछ रही आप अब की मलका थी? कहती नहीं हूं। जियो जियो। कैसे? और जब से हसनैन के बर्तन मांज रही, इससे बड़ी सल्तनत कोई नहीं, इससे बड़ी जागीर कोई नहीं। और इस शहजादी ने ना जब रसूल ने पूरा वाक्य करबला अपने घर में बैठकर बयान किया था तो जब जब सब गिर गया करके और चले गए ना, तो जनाब फिजा अपनी जगह बैठी थी। रसूल ने पूछा कि बेटी आप क्यों नहीं? फरमाया आपकी घर की कनीसी करने का इनाम चाहिए। और अजाने जुम्मा का वक्त करीब है। फरमाया अपनी कनीजी का इनाम चाहिए। फरमाया बोलो जन्नत दो नबी के कदमों का बोसा लेकर का उसमें तो मैं रहती हूँ। फरमाया जन्नत में तो हूं इनाम कुछ और चाहिए। नबी को बोलो क्या चाहिए? फरमाया मेरी इतनी जिंदगी बढ़ा दे कि जो भी तूने सारा वाक्य बयान किया ना कि करबला से शाम तक मोहम्मद की नवासी यानी की बेटियां बगैर चादर के बाजारों में जाएंगी। भी फरमाते बस मेरी इतनी उम्मत मेरी इतनी उम्र बढ़ा दे कि शाम के बाजार में ज़ैनब पत्थर बाद में खाए मुझे पत्थर पहने। अल्लाह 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 मुझे इतनी जिंदगी चाहिए। और आज देखिए कि मोहम्मद वाले मोहम्मद के दरवाजे पर झुकने का एहसान क्या है, फायदा क्या है कि जहां शहजादियों का नाम आता है वहीं इस बीवी का नाम आता है। कनीज ये मोहम्मद वाले मोहम्मद की है, हम सबकी याद आजादी है जो साया बनकर हर जगह अली की बेटियों के सामने खड़ी है। अब रो पड़े और ये रोना हसरत है अली की उन बेटियों की जो 11 मुहर्रम को बेबला नोटों पर बैठने लगी तो हाथ यहां बदले। एक ही जुमला कहा और भी बना नोटों पर बैठ गए। गबर है ना भैया मैं शाम जा रहा हूँ मगर मैं जब तक जिंदा रहूंगी इसी बात में मातम करूंगी भाई भी मेरा मारा और रोने भी मुझे नहीं किया। देखिए कोशिश किया करें कि जहां मजलिस का जो ऐलान उस पर बर वक्त तशरीफ लाया करें। ये अपनी रूटीन बनाई आदत बनाई। मुनीर भाई मौला आपको आबाद रखे और आपके बेटे की जबान में मजीद तासीर दी पूरी अरकीन अंजुमन हुसैनिया पीरूवाल की मालिक तौफीकात में इजाफा फरमाई और इनकी जितने मरहूमी दुनिया से चले गए मालिक उन सबके दर्जात बुलंद फरमाई।
शाहिद हुसैन साहब और यूनुस हुसैन साहब और जो भी इस खानदान की मरहूम दुनिया से चली गई, मालिक उन सबकी तरफ जाने फरमाएं। हम मजलिस का ऐलान करते 9 बजे, आते 11 बजे। हाँ जी, मगर मोहतरम से जब तक जिस जगह मजलिस होती है ना, अली की बेटी फजर की नमाज वहीं अदा करती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पता नहीं पड़ते मेरी किन माओ बहनों के पहलू में अली की बेटियां बैठी हैं, मेरी फजर की नमाज वहीं अदा करती हैं और इंतजार करती है कि कब मेरे हुसैन के आजादार आएंगे, कब मेरे हुसैन के होदार आएंगे। बस आज की जो ये मजलिस है सालाना, ये जेलों में सुल्तान करबला से मंसूब है। जेलों का हाल आपको वही सुनाएंगे जिन्हें खिताब में पढ़ना है। मैं तो बस एक बात ऐसे भाई कहना चाहता हूँ, ताकि इस वक्त आप इतनी तादाद में तशरीफ रखते हैं, शायद किसी के दिल में मेरी बात पहुंच जाए और वो रो पड़े। दस्तूरे जमाना है, कोई गरीब से गरीब भी मर जाए उसका चेलू 40 दिन में हो जाता है। मैंने जो कहना था वो मैंने कह दिया, मैं फिर कह देता हूं। मैंने कहा कोई अल्लाह, अजान भी हो रही है और जिक्र भी उन्हीं का है जिनकी वजह से अजाने खाई। अल्लाह अशदुल्ला शरीक। शाम में जब यह अदान हुई थी और कहा था ना अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो जंजीरों में जकड़े हुए सैयद सज्जाद ने कहा था, यजीद भागता कहाँ है, अपनी शिकस्त का ऐलान तो सुन जा, बता कर तो जा मोहम्मद तेरा नाना है कि मेरा। बेशक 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 आज हर जगह अल्लाह अकबर की सदा है। मैंने कोई गरीब से गरीब ही मर जाए उसका चेलो 40 दिन में हो जाता है। मेरा सलाम अली की उन बेटियों पर जिन्होंने अपने भाइयों का चेलो किया मगर 1 साल के बाद। अल्लाह अल्लाह अकबर, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, जिन्होंने चेलो किया मगर 1 साल के बाद। बस मालिक आपको आबाद रखे। जुमला एक और आज का समाप्त कीजिए, गौर से सुनिए आज की। मैं अपना बयान समेटने की तरफ जा रहा हूँ कि बाजारे शाम में भी अजामें हुई, दरबारे शाम में भी हुई, और फिर जब अली की बेटियां अगर रोना है कैद खाने में थी ना, और यजीद ने जनाब सज्जाद को बुलाकर कहा कि मैं तुम्हें कैदों से रिहाई देना चाहता हूँ, तो जनाब सज्जाद ने कहा मैं इमाम हूँ मगर कोई काम फूफी के मशवरे के बगैर नहीं करता, जब तक मैं फूफी से मशवरा ना लूँ मैं कोई फैसला नहीं कर सकता। ये कहकर आप कैद खाने में आए, जैसे नमाज तशहुद में बैठता है ऐसे सैयद सज्जाद बीबी के सामने आकर बैठ गए। बीबी ने जो बीमार की हालत देखी अपनी जगह से खड़ी हुई, दोनों हाथ सैयद सज्जाद के कांधे पर रखे, रोके का बेटा सज्जाद मत घबरा, अगर कोई और शाम है तो ज़ैनब हाजिर है, अगर कोई और बाजार है तो ज़ैनब हाजिर है। फरमाया बीबी ना कोई बाजार है ना कोई दरबार है, जालिम कह रहा है मैं कैदों से रिहाई देना चाहता हूँ। बीबी रोके फरमाती है सज्जाद अब ज़ैनब रिहाई लेकर क्या करेगी, जो रोज कहा करती थी बीबी अम्मा हम अपने घरों को कब जाए। अजरुकुम अल्लाह, बड़े खुश नसीबे के वतन में बैठ कर आप बेवतनों को रो रहे हैं, उनको रो रहे हैं कि जिनकी लाश पर उनके रोने वाला कोई नहीं था। बीबी ने कहा अगर वो हमें रिहाई देना
देना चाहता है, उसे कह पहले मुझे एक मकान दे जहाँ जी भर के मैं अपने हुसैन को रो सकूं। बीबी के हुक्म पर मकान मिला, बीबी ने वहां अपने भाई की पहली मजलिस पढ़ी। और आप भी जानते हैं कि अक्सर मजलिस के इफ्तिताह पर ज़ियारात निकलती है, कहीं अलम की छवि, कहीं सुलझना की छवि, कहीं तादिया की छवि। जानते हो ये ज़ियारात सबसे पहले कहाँ निकली? ये शाम के उसी मकान में निकली जहाँ अली की बेटी ने अपने भाई की पहली मजलिस पढ़ी। और जब बीबी मजलिस पढ़ चुकी, कोई ज़ियारात आई क्या? किसी बीबी की गोद में अली अकबर का सर आया, मातम कर दिया ना, किसी की गोद में हुसैन का सर आया, किसी की गोद में अब्बास का सर आया। हर कोई रो करके तेरे अब्बास आके खोल, अब्बास मेरे सर पे चादर नहीं है, ये कहकर सैयद सज्जाद ने एक कटरी खोली, एक चादर निकाली। रो के कहा अम्मा ये रही वो चादर जिसे बाजार में मांगती रही, फूफी ये रही वो चादर जिसे दरबार में मांगती रही, जब सबको चादरें दे दी अब मुझे माफ कीजिएगा। सैयद सज्जाद ने चचा अब्बास का सर लिया, नन्हे गोशवारे लिए एक छोटी सी चादर लेकर शाम के उस मकान से बाहर निकले। अली की बेटी ने रोकर कहा बेटा सज्जाद कहाँ जा रहा है? काम मेरे साथ चलिए। दोनों फूफी भतीजा कब्रिस्तान गरीबा में आए, एक चार साला बच्ची की कब्र पर अब्बास का सर रखा, गोशवारे रखे, चादर रखकर कहा सकीना जाग, कैद से रिहाई मिल गई, सकीना जाग, भैया वतन जा रहा। Oh, my God.